जिसका माँ उसके ऊपर बैठे है वो माँ और बच्चा दोनों ले जाए, क्यों कि वो माँ उसको खुराक दे रही है, पकड़े के खुराक और बच्चा रास्ता है तू हाँ इस तरह मजाक दे रहा हूँ कसम दे दिया दी कसम दे रहा हूँ जो है आशीष है वो बोलते ये से खरीदेगा उधर से वो उसके पीछे आँख बंद करो।